बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वियर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वियर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप ठीक होंगे। वियर्स, आज मैं आपको हमदर्द की सदूरी सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा जो हर किस्म की बलगमी खांसी, खुशक खांसी, गले का इन्फेक्शन, टॉन्सिल्स और खन्नाक वगैरह के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। सदूरी सिरप किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, इसके फ़ायदे और नुकसानात क्या हैं, इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या हैं, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। वियर्स, सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप की पैकेजिंग की, तो इसके एक पैक में 120 ml सिरप होता है और इसकी कीमत 250 रुपये है। ये हमदर्द फार्मा कंपनी की प्रोडक्ट है जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी स्टोर से आसानी से मिल जाता है। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप की फार्मूलेशन की, तो इसकी फार्मूलेशन में हाई सॉप्स ऑफिशियल, सी सिम्बरीम ईरियू, जी फर्स्ट जूजूबा, ओसीमम, बी सी लीकम, पाइपर लोंगम, जेंजीबार, ग्लाइसिरीजा ग्लीब्रा शामिल होता है। ये तमाम इंग्रेडिएंट नेचुरल हैं और हर्बल हैं और ये शुगर फ्री सिरप में भी दस्तयाब होता है। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप का सही तरीका इस्तेमाल और खुराक की, तो सदूरी सिरप बड़े दिन में 2 चाय के चमचे 3 बार इस्तेमाल करें, यानी कि 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर, 2 चम्मच शाम इस्तेमाल करें। और छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से 15 साल तक है, 1 चाय का चमचा दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, यानी कि 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करें, या आप अपनी कंडीशन या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप को किन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या हैं। सदूरी सिरप का मेन इस्तेमाल बलगमी खांसी के लिए है। ऐसे लोग जिनको बलगमी खांसी आती है, इनके लिए सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। सदूरी सिरप के इस्तेमाल से आपकी बलगम ख़त्म हो जाएगी और आपके फेफड़ों की एयरवेज खुल जाएंगी और आपकी बलगमी खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर किसी को खुशक खांसी है, तो खुशक खांसी में भी सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सदूरी सिरप ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही मुफीद है। सांस की तकलीफ़ ब्रोंकाई में इन्फ्लेमेशन या बलगम के जम जाने की वजह से होती है। सदूरी सिरप के इस्तेमाल से ब्रोंकाई की इन्फ्लेमेशन ख़त्म हो जाती है और बलगम को भी ख़त्म करती है, जिसकी वजह से सांस लेने में दुश्वारी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, यानी कि फेफड़ों की नाली में कोई इन्फेक्शन हो जाए, तो इस कंडीशन में भी सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। इसके अलावा अगर आपके गले में ख़राश है, गले में कोई इन्फेक्शन है, इसके लिए भी सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। अगर आपके गले में टॉन्सिल्स हैं, टॉन्सिल्स के बढ़ जाने की वजह से आपकी आवाज़ बैठ जाती है, तो इस कंडीशन में भी सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। अगर किसी को खुन्नाक की शिकायत है, तो इस कंडीशन में भी सदूरी सिरप बहुत ही मुफीद है। इन शॉर्ट, सदूरी सिरप हर किस्म की बलगमी खांसी, खुशक खांसी, गले का इन्फेक्शन, टॉन्सिल्स और खुन्नाक वगैरह के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप के नुकसानात की, तो सदूरी सिरप एक नेचुरल हर्बल प्रोडक्ट है जो एक नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना होता है। इसके कोई नुकसानात नहीं हैं, मगर इसकी ओवरडोज लेने से आपको कुछ मामूली से नुकसानात हो जा सकते हैं, जैसा कि आपको बदहज़मी हो सकती है, आपको न्यूज़िया हो सकता है, आपको वोमिटिंग हो सकती है। वियर्स, बात करते हैं सदूरी सिरप के कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, तो ऐसे अफराद जिनको सदूरी सिरप के किसी भी अज्जा से कोई भी एलर्जी है, सदूरी सिरप हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। और छोटे बच्चे जिनकी उम्र 7 साल से कम है, इनको सदूरी सिरप हरगिज़ इस्तेमाल ना करवाएं। वियर्स, ये था सदूरी सिरप का मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और मेडिसन के मतलब इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरा चैनल मेडिकोज इन्फो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।